नमस्कार स्टूडेंट, आई होप यू ऑल आर वेल। स्टूडेंट, मेरे पास 2 से 3 बच्चों की इस तरह से क्वेरी थी कि सर, आई हैव सीन सम ऑफ द प्रैक्टिकल क्वेश्चंस इज बिहाइंड टू द एनसीईआरटी रिलेटेड टू द नेटवर्क। सो स्टूडेंट, सच काइंड ऑफ क्वेश्चन समटाइम्स अराइज इन द एग्जाम ऑल्सो, सो आई एम जस्ट डिमोन्स्ट्रेटिंग आउट ऑफ वन, सो लेट्स सी व्हाट इट इज। स्टूडेंट, आई हैव मेंशन अ नेटवर्क बेस्ड प्रॉब्लम हियर दैट लेट अ कंपनी हैज 4 बिल्डिंग्स, बिल्डिंग नंबर ए, बिल्डिंग नंबर बी, बिल्डिंग नंबर सी एंड बिल्डिंग नंबर डी हियर, एंड इन ईच एंड एवरी बिल्डिंग दे हैव नंबर ऑफ कंप्यूटर। इन बिल्डिंग नंबर ए 30 कंप्यूटर वर देयर, इन बिल्डिंग नंबर बी 40, इन बिल्डिंग नंबर सी 20 एंड इन बिल्डिंग नंबर डी 10। So students, they have a network in each and every building, wherever they are connecting number of computers within the building. In building A, 30 computers were connected to each other. In building B, 40 number of computers are connected to each other. In building C, 20 number of computers are connected to each other, and D, 10 number of computers are connected to each other. Now bachcho, let these all 4 buildings are in a same city, but the distance between the buildings are given here. Like distance between A to B is 30 meter, building B to C is 40 meter, building C to D is 50 kilometer, building A to D is 10 kilometer, building A to C is 20 meter and building B to D is 30 kilometer. Bacho, just do concentrate here. Ki the distances given here is in meter and some of them are in kilometer. So obviously, jo kilometers mein, what it's mean? Ki the buildings are far apart from each other. Or jo meter mein, means they are just nearby to each other. So student, such like of problems sometimes coming in the exam. Now, this is just an information of the question that they are just having their 4 buildings and connected through the network. They are just connecting these 4 buildings through the network. Now students, they are just asking for the question number 1, that suggest the cable layout to connect all buildings. ठीक है, इस तरह से सबसे पहला क्वेश्चन होता है बच्चों, नोट कर लीजिए इसको कि सजेस्ट अ केबल लेआउट टू कनेक्ट ऑल बिल्डिंग्स। नाउ क्वेश्चन नंबर 2 बच्चों, गिव प्रॉपर प्लेसमेंट ऑफ फर्स्ट रिपीटर, मींस वेयर यू विल अप्लाई द रिपीटर एंड वेयर यू विल अप्लाई द हब एंड स्विचेस। ओके, एंड नाउ क्वेश्चन नंबर 3 बच्चों, विच बिल्डिंग इज मोस्ट सुटेबल फॉर लोकेटिंग सर्वर, मींस विच बिल्डिंग you are preferring out of A, B, C and D, which building you are preferring for using ATAS as a server. Understood bacho, such kind of network problem has been arise in the exam. So how we do need to solve them, तो उसके लिए चलिए सबसे पहले इसके सॉल्यूशंस पे चलते हैं। तो बच्चों, आप लोगों ने आई होप क्वेश्चंस उतार लिए हैं। मैं यहाँ पर क्वेश्चंस को रब कर रहा हूँ, बट द गिवन इंफॉर्मेशन ऑफ द क्वेश्चन आई एम नॉट रबिंग इट। ओके, चलिए सो स्टूडेंट, सबसे पहले बच्चों प्रीलिमिनरी मीन्स प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन करके एक रफ लेआउट बनाते हैं। और बच्चों, ये जो रफ लेआउट है ये आप अपनी कॉपी के बैक साइड में बनाएंगे, इसे आंसर में शो करना नहीं होता। सो हाउ मेनी बिल्डिंग्स आर देयर बच्चों, 4। जस्ट ड्रॉ बिल्डिंग ए, लेट दिस इज बिल्डिंग बी दिस इज बिल्डिंग सी एंड दिस इज बिल्डिंग डी। These 4 buildings are here, bachcho. Am I right? These 4 buildings are here, bachcho. Now, just mention the number of computer in each building. This is 30. In B, there are 40 number of computer. In C, there are 20 number of computer. And in D, there are 10 computers only.
Now just join all the distances which is given here, bachcho. Like A to B is 30 meter. Means A to B is 30 meter only. Now B to C is 40 meter. Now B to C is 40 meter. Now C to D is 50 kilometer. Okay. Now A to D is 10 kilometer. Now bachcho A to C is 20 meter only. And B to D is 30 kilometer. So you are seeing bachcho कि ये जो तीन बिल्डिंग है ये वाली, ये तो बिल्कुल नियर बाय है एक दूसरे से, am I right? ये तीनों बिल्डिंग क्या है बच्चों, एक दूसरे से नियर बाय है. जबकि ये जो तीनों बिल्डिंग है, सॉरी ये जो बिल्डिंग है ओनली डी, ये ए से, सी से और बी से, तीनों से फार अपार्ट है बच्चों, am I right? तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन करते हैं बच्चों. क्वेश्चन नंबर वन था Just draw the network layout to connect all these four buildings. Understand, बच्चों? तो सबसे पहले बच्चों आपको क्या करना है? Network layout बनाना है. तो बच्चों network layout आपको पता ही है बच्चों. There are certain number of ways by which we are just connecting all the buildings. तो हम लोगों को बस इतना सा करना है कि जितनी number of buildings है ना बच्चों, उससे एक connection कम कर दो. अब यहाँ पे फोर बिल्डिंग्स है ना बच्चों, तो थ्रू द थ्री कनेक्शंस यू ट्राई टू जस्ट कनेक्ट ऑल द बिल्डिंग्स वेयर एवर कनेक्शन इज पॉसिबल. ओके, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं. गौर से देखिएगा बच्चों, मैंने क्या करा, रिमूव कर दिए कितने कनेक्शंस, थ्री. ठीक है, तो मेरे एक तो ये रहा, एक ये रहा और थर्ड कनेक्शन इज ये रहा, ओनली थ्री. दिस इज द बेसिक नेटवर्क लेआउट बाय विच आई हैव कनेक्टेड दीज थ्री बिल्डिंग्स. नाउ क्वेश्चन अराइज, सर जस्ट जस्टिफाई व्हाई यू हैव कनेक्टेड बिल्डिंग बी बाय ऑल द बिल्डिंग्स. सो बच्चों मेरा जस्टिफिकेशन सिर्फ इतना सा है कि बिल्डिंग बी में सबसे ज्यादा नंबर ऑफ कंप्यूटर है. So I am just making it a administrative department and rest of the buildings जो है they are just directly connected to B. So building जो हमारी B है वो एक तरह से बच्चों क्या हो गया, central location हो गया जहां से सारी buildings आपस में connected है, am I right? This is just a basic layout बच्चों जिसमें मैंने building को connect कर दिया है. Now बच्चों this is the solution of question number one, that was draw the network layout to connect all these three buildings. Oh, sorry, four buildings. Okay, बच्चो, आपको इस तरह से draw करना है. Layout आप लोगों का कुछ भी हो सकता है, but all buildings must be connected like this. Okay? Now the solution two. बच्चो, मैं इसको rough नहीं कर रहा हूँ. मैं यहीं के यहीं इसी layout में आपको सारे solutions कराता हूँ. Okay? Now बच्चो, question number two was Suggest the placement of first repeater. तो बच्चों आपको पता है ना, repeater हम कब use करते हैं, जब we need to send the signal over to the long distance. तो आपको पता है ना बच्चों, A से B की distance कितनी है only 30 meter, B से C की कितनी है बच्चों only 40 meter, जबकि B से D की distance कितनी है बच्चों in kilometers. तो ये सबसे ज्यादा distance हुई बच्चों. तो हम किस तरह से placement of repeater करके दिखाएंगे, इस तरह से आप इस इन दोनों बिल्डिंग के बीच में इस तरह से रिपीटर लिख देंगे. मींस यू हैव प्लेस्ड द रिपीटर इन बिटवीन द बिल्डिंग बी एंड डी बिकॉज दे हैव द लार्जेस्ट डिस्टेंस, दैट इज हाउ मच, बी टू डी इज 30 किलोमीटर, एम आई राइट, दैट्स इट. ओके बच्चों, तो आप क्या करेंगे, सॉल्यूशन वन में तो आपने वो फिगर बनाया था लेआउट वाला, सॉल्यूशन टू के अंदर फर्स्ट पार्ट में इस सेम लेआउट को ड्रॉ करके इस जगह बस रिपीटर प्लेस कर देंगे. नाउ इन नेक्स्ट पार्ट, दैट इज क्वेश्चन नंबर टू, प्लेसमेंट ऑफ हब एंड स्विचेस. बच्चों
उसके लिए आप फिर से ये लेआउट बना लीजिए, या आप चाहें ना बच्चों तो क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट एक ही क्वेश्चन में कर सकते हैं। अब आपको तो पता ही बच्चों हब और स्विचेस का काम क्या होता है, नंबर ऑफ कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करना, एम आई राइट। तो एज यू आर सीइंग दैट इन एवरी बिल्डिंग मोर देन 2 कंप्यूटर्स वर देयर, सो वी नीड टू प्लेस हब एंड स्विचेस इन एवरी बिल्डिंग। सो यू जस्ट मेंशन हियर HUB हब एंड WIDH स्विच हियर with this building also, with this building also, and with this building also, am I right? तो इस तरह से आप चाहो तो buildings को बनाकर separate figure में भी दिखा सकते हो और इसी figure में भी दिखा सकते हो, understand बच्चों? Now the third question was कि which building you are preferring, which building you are preferring to make it as a server of all the 4 buildings, out of all the 4 buildings. तो बच्चों देखो मेरे layout के according मैंने administrative department B को बनाया है because it has more and more computer, my more and more employees were there, so I have placed my server on the building 4 and I have connected all the buildings with the B. So the B work like a centralized control here over to the building A, C and D. So it is just a justification कि why I am using building B as a server. तो बच्चों आप लोग जो भी layout बना रहे हैं उस पे आप किसी भी एक building को as a server बना दें आपके layout के according, और आप just उसको justify कर दें कि why you have choose this building as a server. इसके लिए बच्चों आपको server की properties याद होनी चाहिए कि कौन से computer को हम server बनाते हैं या कौन से नंबर ऑफ कंप्यूटर्स में से किस कंप्यूटर की फंक्शनैलिटी क्या होती है जिससे कि वो एक सर्वर बन सकता है। तो बच्चों मैंने अपने आप को जस्टिफाई कराया मेरे लेआउट पे व्हाई बिल्डिंग बी इज मोस्ट सुटेबल, आप लोग अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ओके, दिस वाज जस्ट अ नेटवर्क लेआउट प्रॉब्लम। ओके बच्चों, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर नेक्स्ट टेस्ट। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।